ये देख सकते हैं कैसे ये दादा, देखिए जंगल में कैसे ये देखिए जाल लगा दिए। और जाल लगाने के बाद में ये देखिए कितना भाई घना जंगल है। बाप रे बाप, ये देखिए इसमें सांप भी हो सकता है। आप लोग बने रहे वीडियो में। इसमें देखिएगा जाल के अंदर सांप आएगा आखिरी में। ये देख सकते हैं मछली के साथ साथ में एक सांप भी आ गया। ये देखिए जाल उठा रहे हैं।